1950 के दशक का एक छोटा सा बंगाल का कस्बा नवद्वीपपुर। यहाँ गंगा के किनारे बसे पुराने घर, धीमी हवा में उड़ते धान के खेत और शाम को मंदिर की घंटियां, जैसे समय रुक सा जाता था। इसी कस्बे में रहती थी गौरी, एक शांत, सीधी, कम बोलने वाली लड़की, जिसकी आंखों में हमेशा कोई गहरी कहानी छिपी रहती थी। उसकी जिंदगी में रोशनी बनकर आए थे डॉक्टर रविनाथ, एक मिलनसार, सादगी भरा, इंसानियत से भरा हुआ डॉक्टर जो गांव में मुफ्त इलाज करता था। गौरी और रविनाथ ने कभी एक दूसरे को इजहार नहीं किया, पर गांव वाले कहते इन दोनों की नजरें ही बता देती हैं कि क्या छिपाए। एक शाम कस्बे में हैजा फैल गया। रविनाथ अस्पताल में दिन रात लगा रहा, बिना आराम, बिना नींद। गौरी रोज उसके लिए खाना लेकर आती, उसके कपड़े धोती, उसे जोर देकर कुछ पल आराम करवाती। धीरे धीरे दोनों के बीच का बंधन एक मौन प्रतिज्ञा बन गया। वो रात जिसने सब बदल दिया। एक तूफानी रात में अस्पताल में बाहर से एक घायल आदमी लाया गया। वो एक तस्कर था, गांव में जहर मिलाने वाले गिरोह का सदस्य। उसने उपचार से पहले ही दम तोड़ दिया और उसी वक्त किसी ने पुलिस को झूठा बयान दे दिया कि उसे जहर गौरी ने दिया था। क्यों? क्योंकि उसी गिरोह ने गांव में कई बार गौरी से मदद मांगी थी, पर उसने हर बार इनकार कर दिया था और अब वो उसे बदनाम करना चाहते थे। पुलिस आई, गौरी को पूछताछ के लिए ले जाया गया और फिर उसे गलत इल्जाम में जेल भेज दिया गया। पूरे गांव ने एक ही बात कही, गौरी ऐसा कर ही नहीं सकती, लेकिन कानून और राजनीति के खेल में उसकी आवाज दबा दी गई। रविनाथ टूट गया था। वो रोज जेल के बाहर खड़ा रहता, पर गौरी उससे नहीं मिली, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसकी बदनामी रविनाथ की इज्जत को चोट पहुंचाए। जेल में गौरी का संघर्ष। जेल के भीतर उसने सिर्फ 2 चीजें संभाल कर रखीं, रविनाथ की दी हुई एक छोटी सी लाल चुनरी और उसकी एक चिट्ठी जिसमें लिखा था, गौरी, जहां भी रहो याद रखना, मैं तुम्हारे साथ हूं। जेल में गौरी ने बीमार कैदियों की सेवा शुरू कर दी। उसकी दया और शांति देखकर सभी प्रभावित थे, जेलर भी। कहते हैं, कुछ लोग जेल में बदल जाते हैं और कुछ जेल के लोगों को बदल देते हैं। गौरी दूसरी श्रेणी की थी, पर उसका दिल हर पल रविनाथ के पास था। आज़ादी, पर बहुत देर से। सालों बाद केस दोबारा खुला, नए सबूत मिले और गौरी को पूरी तरह बेकसूर घोषित किया गया। जेल के दरवाजे खुले, गौरी बाहर आई। हवा में वही गंगा की खुशबू थी,